मुझे 2 फंक्शन रोटी हैमर चाहिए। 2 फंक्शन वाला। हाँ जी। उसको छोड़िए, मैं आपको देता हूँ 4 फंक्शन वाला। ये रोबोस्टाइन का 4 फंक्शन वाला रोटरी हैमर है। ये हर कंस्ट्रक्शन वर्क का एक सॉल्यूशन है। क्यों? सबसे पहले इसमें ड्रिलिंग आता है जो आप एफर्टलेसली कर सकते हो। फिर इसमें आएगा हैमरिंग, जो आप एक बार बटन दबाए उसका पावर देखिए। फिर आएगा चिजलिंग, जिसमें एकदम प्रिसिजन है, डिटेलिंग वर्क के लिए परफेक्ट रहेगा। फिर तीसरा आएगा इसका जो फ्लेक्सिबल चक आता है, वो बिट चेंज करने आपके लिए सुपर ही रहेगा, आपको बिट निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसमें आता है प्लस 4 मीटर का केबल, 5 बिट, 1 पेयर वर्किंग ग्लव्स और उसके ऊपर 1 ईयर वारंटी मशीन पे। हर कंस्ट्रक्शन का एक सोल्यूशन। आज ही लीजिए और काम कीजिए आसान।